सो व्हाट्सअप गाइस, यू आर वाचिंग आदि ब्लॉग्स। तो फिर आज आपका स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल पे। तो फिर आज मैं आपको एक गन दिखाने वाला हूँ। तो फिर अभी मतलब उसका यूज़ शूटिंग के लिए होता है। जो बड़े होने पर स्पोर्ट्स में गन शूटिंग के रियल गन्स चलाना चाहते हैं तो अभी से इसका प्रैक्टिस ले सकते हैं। और मैं और एक चीज़ बताने को, पबजी का ट्रेंड आ चुका है। रियल लाइफ इन पबजी। तो फिर सारी तरफ यूट्यूब में रियल लाइफ ही आ चुका है। तो फिर उसमें मशीन गन, स्नाइपर और बाकी सब गन्स होते हैं, बॉम्ब्स होते हैं। तो फिर उसका यूज़, पिस्तौल का यूज़ भी उसमें होता है। और मेन इम्पोर्टेंट रोल तो पिस्तौल का ही होता है, ठीक है। और मैं और एक बात बताना चाहता हूँ, ये ह्यूमन पर शूट करने के बाद मतलब आप शूट करोगे तभी मतलब वो बीबी बुलेट्स अंदर अपने स्किन के अंदर जाएगी और वो अंदर से बहुत दर्द करने लगेगा। तो फिर शूट मत कीजिएगा। आपको मैं रिक्वेस्ट करता हूँ, किसी पर शूट मत कर कीजिएगा। तो फिर यहाँ पे देख सकते हैं आप, यहाँ पे स्पोर्ट्स स्केल हाई परफॉर्मेंस मॉडल गन है ये। तो फिर यहाँ पे फॉर एज 18 एंड अप यूज 6 mm बीबी बुलेट्स, तो ठीक है। यहाँ पे बीबी बुलेट्स यूज़ करना है आपको। तो यहाँ पे सेम, चलो बैक साइड देखते हैं। और एक बात बता दूँ, ये लेज़र और लाइट दोनों भी आते हैं। तो यहाँ पर कुछ नेम, इम्पोर्टेंट, स्टैंडर्ड, आइटम नंबर, कोड दिया गया है। तो यहाँ पे इंस्ट्रक्शंस मतलब सेल के लिए और लेज़र के लिए। तो फिर यहाँ पे मेन इंस्ट्रक्शन है। तो फिर यहाँ पे देख सकते हैं इसे इसका यूज़ है, यूज़ करना चाहिए। और यहाँ पे देख सकते हैं मॉडल नंबर AA08 और नंबर AA09। तो फिर ये मैंने नंबर AA08 लिया है, ऑर्डर प्लेस किया था। चले अनबॉक्सिंग करते हैं इसकी। तो फिर यहाँ पे देख सकते हैं गन आ चुकी है और इसके साथ लेज़र। तो यहाँ पे देख लीजिए, यहाँ पे ब्लू लाइट है और रेड डॉट जैसे यूज़ कर सकते हैं। रेड डॉट यहाँ पे होता है, लेकिन रेड लेज़र कुछ भी, ठीक है। तो यहाँ पे दिखा देता हूँ आपको। तो अभी फ्लैश चालू है इसलिए आपको दिखाई नहीं देगा, ठीक है, इसलिए बंद कर देता हूँ। तो यहाँ पे देख सकते हैं इसको, मतलब अभी सेल ख़त्म होने के बाद आपको वापस रिप्लेस करने के लिए ये दिया गया है। तो फिर यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे एक बटन दिया गया है, स्मॉल बटन है। इसको प्रेस करने के बाद ये नीचे आएगा, ठीक है। तो फिर ये देख सकते हैं अंदर का, ठीक है। अभी साउंड सुना आपने, अच्छा है था ना। तो फिर इसको साइड में रखते हैं और इसमें देखते हैं और कुछ है क्या। तो यहाँ पे बीबी बुलेट्स दिए गए हैं, यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे बीबी बुलेट्स। और आपको बीबी बुलेट्स चाहिए तो 200 रुपये में मिल सकते हैं। दो इतने बॉक्स में आते हैं, इतने बड़े बॉक्स, मेरा हाथ नहीं है इतना, उतना आते हैं। तो चलिए इसमें डालकर देखते हैं कितना बैठते हैं बीबी बुलेट। तो फिर यहाँ पे देख सकते हैं आप, यहाँ पे एक एक करके डालूंगा मैं। यहाँ पे 1 2 तो यहाँ पे 9 ही बैठते हैं, ये शायद एक्स्ट्रा है, ठीक है, इसको साइड में रखता हूँ। तो फिर यहाँ पे देख सकते हैं इसमें 9 बीबी बुलेट्स बैठते हैं, यहाँ पे देख सकते हैं। शायद और एक बैठेगा, देख लेते हैं, कुछ प्रॉब्लम नहीं है, नहीं यहाँ पे नहीं बैठेगा। तो फिर सीधा, ठीक है। अभी मैं फायर नहीं करने वाला हूँ, जो बीबी बुलेट्स मुझे ही लगेगी, आगे दीवार है तो फिर वो वापस रिफ्लेक्ट होके मेरे पास ही आएगी, ठीक है, ठीक है। तो अभी इसको निकाल के आपको दिखा देता हूँ।
और आपको बीबी बुलेट्स निकालने के लिए और एक तरीका है, जो ऐसे फायर करते वक्त फायर करने के लिए आपको मतलब आपको फायर करना पड़ता था ना बीबी बुलेट्स निकालने के लिए, लेकिन यहाँ पे और एक टिप्स है। तो आपको आपके नेल्स होने चाहिए यहाँ पे देख सकते हैं मेरे नेल्स है। तो फिर इसमें मतलब अभी इसमें बॉक्स में कर रहा हूँ, तो पीछे से बीबी बुलेट्स को, ठीक है, यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे 4 बीबी बुलेट्स निकल चुके हैं। यहाँ पे देख लीजिए, ये देख लीजिए, और यहाँ पे देख लीजिएगा। अभी सारे बीबी बुलेट्स उसमें गए, यहाँ पे देख सकते हैं अंदर। तो इसको साइड में रखता हूँ मैं। तो ऐसे ही फायर करके दिखाता हूँ आपको। तो यहाँ पे बैक साइड रिलोड का, तो अभी साउंड सुनिएगा। सुना आपने? बहुत अच्छा था ना।